सांची साउंड सुननी है ना इसकी ज़्यादा लाउड नहीं है अभी तो गाइस देख सकते हो इसमें ना डीबी गियर लगाया हुआ है ये देख सकते हो तो उस वजह से गाइस इसकी 80% आवाज़ जो है ना वो भाई दब चुकी है तो बट अच्छा हमको सिखा रिया है। सांची का इधर तो आओ सांची एग्जॉस्ट के सामने तो आओ। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। क्या हुआ इधर आ पास आ। अच्छा आराम से करता हूँ सांजी कितनी साउंड है इसकी? अगर ये 80% कम है ना हाँ तो बहुत ही ज्यादा है। क्या बोला तूने?